ये रंजीत चिकन कॉर्नर है, सुभाष नगर मेन मार्केट के गोल चक्कर पे लगाते हैं हम। हमें इधर लगाते हुए 20 साल हो गए हैं और 20 साल से हमारे काफ़ी आइटम्स हैं, जैसे कि तंदूरी चिकन, चिकन टिक्का, चिकन लेग पीस और आपका कबाब, चिकन कबाब, मटन कबाब, सूप, ये सब हम यहाँ पे बेचते हैं और हमारे पास अच्छी रिस्पांस है। 20 साल से इधर सुभाष नगर गोल चक्कर पर किसी से भी पूछे रंजीत चिकन वाला, वो बता दें।